दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रहलाद प्रसाद, जनरल फिजिशियन। दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल विहंगम हेल्थ में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों बहुत सारे व्यूअर्स ने हमको कमेंट करके पूछा है कि डॉक्टर साहब खांसने के बाद या खांसते वक्त दो बूंद पेशाब आ जाता है। तो दोस्तों आज मैं इसी पे प्रकाश डालूँगा, बताऊँगा कि बीमारी आखिर होती क्यों है, क्या कारण है, इसका क्या इलाज है, मैं आप लोगों को दोनों बताऊँगा। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग जरूर मेरे वीडियो में एंड तक बने रहेंगे। और दोस्तों नए व्यूअर से गुजारिश है, प्लीज़ आप लोग जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों ऐसे ही मैं प्रतिदिन आप लोगों के लिए यूजफुल कंटेंट लाते रहता हूँ। दोस्तों चलिए मूल मुद्दे पे आते हैं कि बहुत से लोगों ने हमको कमेंट करके पूछा है कि डॉक्टर साहब खांसते वक्त दो बूंद पेशाब आ जाता है और ये पुरानी बीमारी हो गई। तो दोस्तों ये नॉर्मली बीमारी 40 वर्ष के बाद ही होती है, यंग लोगों को नहीं होता। पहला नंबर, किसी को शुगर है उनको हो जाती है, या जिनका बीपी ज़्यादा हाई है उनको हो जाता है, या जो फिजिकल रूप से ज़्यादा कमज़ोर हैं, वीक हैं, उनको भी हो जाता है। दोस्तों ये बीमारी नॉर्मली कमज़ोरी के वजह से होती है, क्योंकि उनकी जो पेशाब की थैली का है ना, पेशाब रोकने की कंट्रोल उसका कमज़ोर पड़ जाता है। गदूद में यानी प्रोस्टेट ग्लैंड में अगर स्वेलिंग भी है तो भी ये समस्या उससे भी हो सकती है, ये दोनों समस्याएं हो सकती है। तो नॉर्मली यदि ऐसी बीमारी आपको है तो आप बी कम्प्लेक्स का इस्तेमाल करें, बी कम्प्लेक्स की दवाइयाँ खाएं, गोलियाँ आती हैं खाएं, और इसके अलावा कोई भी एंटीबायोटिक का आप प्रयोग कर सकते हैं आवश्यकता अनुसार। ये बीमारी आराम हो जाती है। अगर इसको 1 हफ्ता 1.5 हफ्ता खाने के बाद यदि आराम न हो तो आप लोग से रिक्वेस्ट है, आप लोग किसी अच्छे डॉक्टर से मिलके जहाँ पर भी हो वहाँ आप दिखा लें। नहीं तो कुछ अन्य प्रॉब्लम भी हो सकते हैं। यूरिन इन्फेक्शन हो सकता है, यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है, किडनी प्रॉब्लम हो सकता है, यूरिन नली में इन्फेक्शन हो सकता है, या गदूद में सूजन ज़्यादा हो सकता है तो उससे भी हो सकता है। नॉर्मली बीमारी कमजोरी होने से होती है और प्रोस्टेट ग्लैंड का पेशाब पे कंट्रोल नहीं रह जाता है। तो बताया ना, दवाई आप उसको लें, आजमाएं। यदि आप लोगों को मेरा सलाह अच्छा लगा जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। चलिए जय हिंद, जय भारत।